और कुछ स्पेशल चीज जो आपने बनवाया हो? हाँ, बनाया। क्या? हावड़ा ब्रिज का नाम सुने हैं? हावड़ा हावड़ा ब्रिज, हावड़ा ब्रिज। हावड़ा ब्रिज का नाम सुने हैं? बस बस तुम समझ गए भाई साहब, लेकिन मेरा घर तो बन जाएगा ना। ये क्या है? नाग बाबा। होय होय। इसका मतलब? इसका मतलब आपका काम हो जाएगा।